क्या आप जानते हैं एक ऐसा परिंदा है जो इंसानों की शक्लें तक याद रखता है और इसका जिक्र कुरान में भी आया है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कौवे की। अगर आपने कभी कौवे को पत्थर मार दिया या तंग किया तो समझ लीजिए वो आपको बाद में भी पहचान लेगा, यहाँ तक कि अपनी गैंग के साथ मिलकर बदला भी ले सकता है। कौवा सिर्फ याददाश्त में तेज नहीं बल्कि परिंदों की दुनिया का सबसे अक्लमंद भी माना जाता है। यह अपने काम के लिए टूल्स यानी औजार बनाना जानता है, जैसे पानी में कंकड़ डालकर लेवल बढ़ाना आपने कई बार देखा होगा। यह जनाब फ्यूचर प्लानिंग भी करता है और पुराने वाकयात और जगहें याद रखता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कौवे का जिक्र कुरान में कहाँ पर आया है?